अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपको बताने लगा हूँ कि अगर कोई आपकी डिश ऐसी है जो अंधेरी की वजह से गिर गई है और उसमें डेंट वगैरह पड़ गए हैं, तो आप उसको किस तरह से ठीक करेंगे। क्योंकि इस तरह गिरने से ना तो उसका फोकल पॉइंट वो रहता है, ना वो उसकी गोलाई उस तरह से रहती है। तो किस तरह से ठीक करेंगे। ये मेरे पास 5.5 फीट की डिश है। किनारे इसके अगर शामिल कर लिए जाएँ तो फिर ये है 70 इंचज़, और अगर किनारों को हम निकाल दें तो फिर ये 66 इंच यानी ये 5.5 फीट बनती है। ये मेरे पास पुरानी डिश है लेकिन कंडीशन इसकी ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपकी डिश गिर जाती है तो फिर किस तरह से आप इसको ठीक करेंगे। आपने सबसे पहले तो इसके राड खोल देने हैं, और राड खोल के आपने डिश को उल्टा लिटा देना है। ये देखिए आपके सामने इसको उल्टा लिटाया जा रहा है। ये इस तरह से आपने उल्टा इसको कर लेना है, बिल्कुल उल्टा। बेहतर तो ये है कि इसका ये आप जो जिस पे ये हम लगाते हैं स्टैंड पे, ये दरमियान वाला पीछे जो स्टैंड की लगता है गोलाई में, इसको भी खोल लें। अगर नहीं खोलते तो कोई बात नहीं, निज़ाम चल जाएगा। तो आपने अब करना क्या है, डिश के किनारों पे आपने चलना है, जैसे ही आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं इस तरह से आपने। और ज़्यादा आपने पाँव का फासला दूर दूर नहीं रखना, बिल्कुल आपका पंजे के साथ एड़ी आए, इस तरह से आपने चलते रहना है। और कोशिश करनी है कि आप कम से कम 300-400 चक्कर इस पे दें। थक जाते हैं तो सांस ले लें, बैठ जाएं, फिर इस तरह से आपने चलना है। इसको आपने किसी हथौड़ी वगैरह का इस्तेमाल बिल्कुल कतई तौर पर नहीं करना। फ़र्ज़ करें आपको कहीं पर हथौड़ी का इस्तेमाल करना पड़ सकता है, तो फिर आपने कौन सी हथौड़ी इस्तेमाल करनी है वो आपको दिखाते हैं। ये आप देखें, ये हथौड़ी वो है जिससे ये राजगीर यानी मिस्त्री जो हमारे घर बनाते हैं उनसे वो टाइलें और पत्थर लगाते हैं। ये प्लास्टिक की होती है। इसको जहाँ पर आप देखें कि हल्का सा डेंट है जो आपके इस तरह चलने से नहीं निकल रहा, तो फिर आप हल्की हल्की चोट लगाएंगे। जहाँ आप महसूस करते हैं, ये देखें इस तरह से आप इसके साथ करेंगे। आपने उसका दूसरी जो लोहे की हथौड़ी है उसका कतई तौर पर इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि उससे अगर आप चोट लगाएंगे तो जो डेंट है वो निकलने की बजाय और बड़ा हो जाएगा। ये बात यहाँ पर ख़त्म हुई। अब आपने राड किस तरह से लगाने हैं, वो डिश को हम सीधा करते हैं, फिर आपको बताते हैं कि राड जो है आप किस तरह से लगाएंगे। आपका राड किस तरह का होना चाहिए ताकि आपकी जो डिश है वो बिल्कुल गुलाई में रहे। क्योंकि जब तक आपकी डिश गुलाई में नहीं होगी आपको वो पूरे सिग्नल किसी सूरत में नहीं देगी। ये आपके सामने एक राड पड़ा हुआ है, ये इसको हम उठाकर आपको दिखाते हैं। ये राड ये देखें, ये आम से पाइप का राड है, नरम है, इतना ये सख्त नहीं है। आपने कोशिश करनी है कि अच्छा राड लगाएं, क्योंकि राड का इसमें बहुत अमल दखल होता है डिश को अपनी जगह ठीक रखने में। क्योंकि अगर आपके पास जो डिश है वो हल्की चादर की है, तो फिर जब इसको हम स्टैंड पे लगाएंगे तो उस वक्त इसकी जो गोलाई है वो ये राड नरम होने की वजह से उसमें फ़र्क आ सकता है। अगर तो हार्ड है, आपकी जो चादर है वो सख्त है, वज़नी है, उसमें इतना इशू नहीं होता। लेकिन अगर हल्की चादर की है तो फिर जहाँ पर आप स्टैंड पे लगाएंगे, जिस तरफ डिश का झुकाव ज़्यादा होगा वो उस तरफ उसका झुकाव हो जाएगा, वज़न ज़्यादा चला जाएगा, जिससे आपका फोकल पॉइंट ठीक नहीं रहेगा। जब फोकल पॉइंट आपका ठीक नहीं रहेगा तो कभी भी आप सिग्नल क्वालिटी है वो उसको आप बेहतर नहीं कर सकते। अब आपने करना क्या है, लगाने किस तरह से है। ये सुराख आपको कुछ नज़र आ रहे होंगे, मैं करीब से दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं मुख्तलिफ सुराख हैं। ये देखें, यहाँ पर ये भी सुराख है, आगे ये भी सुराख है, ये भी है। तो आपने अपने डिश के सुराख का हिसाब इस तरह से रखना है कि ये चूँकि डिश गुलाई में होती है, तो अगर तो आप 3 राड इस्तेमाल कर रहे हैं, मोस्टली डिश में 3 राड ही इस्तेमाल होते हैं, तो फिर आपका जो तीनों राडों का आपस में फ़ासला है वो बिल्कुल एग्जैक्ट एक्यूरेट होना चाहिए। फ़र्ज़ करें आप इस तरह गुलाई में डिश को ये ऐसे किनारे से ऐसे आप धागा की मदद से ही होगी, ये धागे की मदद से वैसे तो नहीं होगी। गुलाई के साथ चलाते जाएं धागे को, वो जितना आपका धागा होगा उसको 3 पे तकसीम कर लें। एक सुराख आपने फ़र्ज़ करें यहाँ लगा लिया है, ये वाला या पहले से मौजूद है, तो यहाँ से आपने शुरू करना और यहाँ पर धागे को ख़त्म करना है। जब आप 3 पर तकसीम करेंगे तो वो फ़र्ज़ करें आपकी जो गुलाई है वो बनती है 45 इंच, ठीक हो गया। तो इसको जब 3 पे तकसीम करेंगे वो 15 तिया 45 में, ये सपोज़ कर रहा हूँ, वो पक्की बात नहीं आपको बता रहा कि आपकी इतनी ही निकलेगी, सपोज़ करें 3 पे तकसीम करेंगे तो
15 आ जाएगा। जब आप 15 इंच, तो आपका जो राड है वो 15 के फासले पर होना चाहिए। फ़र्ज़ करें एक आपने यहाँ पर लगा लिया, ये राड आपको मैं यहाँ पर रख कर दिखाता हूँ सुराख पे, ये देखें, ये इस तरह से आपने यहाँ पर लगा लिया, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और दूसरा आपका 15 इंच के बाद फ़र्ज़ करें यहाँ पर आता है, इस जगह पे इस सुराख में आ जाता है, ये देखें, ठीक है, यहाँ पर हो गया। उसके बाद आपका तीसरा राड आगे इस सुराख में आता है, इसमें, तो आपने यहाँ पर लगाना है। यानी तीनों जो राड्स की आपस में फ़ासला है वो एक जैसा होना चाहिए। और एक बात का आपने और ख़्याल रखना है कि सुराख जो पहले से लगे होते हैं उनको आपने चेक करना है कि उनका फ़ासला ठीक है, आपस में बराबर है। और फिर जो आपको फ़र्ज़ करें एक जेन्युइन सुराख मिलता है, फ़र्ज़ करें ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी जो डिश आपके पास है उसका फोकल पॉइंट बिल्कुल एक्यूरेट होगा फैक्ट्री से, ऐसा नहीं होता। वो बस दड़े का माल होता है, उसमें सुराख ड्रिल से लगा देते हैं, कहाँ पर लगा है वो इस बात का ख्याल कतई तौर पर नहीं रखते। आपने यहाँ पर एक सुराख आपको मिल गया है तो आप ज़्यादा सुराख नहीं करने। ये आपको जैसे ये 2 सुराख नज़र आ रहे हैं, एक ये, एक सुराख आपने यहाँ पर कर लेना है फासले को मद्देनज़र रखते हुए, 3 हो गए। इसी तरह से वो जो आपको मैंने बताया है कि 15 इंच या जितना भी आपका फासला बनता है वहाँ पर भी आपके 3 हो। और किनारे से आपने ये इंची टेप से यहाँ से रख के या यहाँ से रख के यहाँ तक ले आएँ तो भी ठीक है, ये बराबर होने चाहिए। 1-1 इंच छोड़ के आप सुराख लगा लें तीनों तरफ, तो उसको इस तरह से आपने सुराख लगाने हैं। अब बारी आती है फीड हॉर्न की, कि फीड हॉर्न में ये जो प्लेट होती है सिल्वर की, उसमें किस तरह से सुराख होंगे उसका भी आपने बिल्कुल इसी तरह से ख्याल रखना है। जैसे ये डिश हमारी के बराबर फासला होगा तीनों राड्स का, इस फीड हॉर्न में भी आपने इस बात का ख्याल रखना है। ये यहाँ पर देखें, ये मैंने उनके सुराखों पर मैं नहीं रहा, तो ये मैंने ख़ुद से सुराख निकाले हैं। इसमें एक मेरा सुराख ये है, इसका और इस सुराख का ये आपस में फ़ासला बिल्कुल बराबर है। और यहाँ पर आप देखें इस सुराख से इस सुराख का फ़ासला भी बराबर है, यानी यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि हमने 3 राड का इस्तेमाल करना, ये बराबर है। जिस तरह से डिश का फ़ासला आपस में राड्स का बराबर होगा उसी तरह से इसमें होगा। जब आप इस तरह से लगाएंगे और राड की कोशिश करें कि आपके पास अच्छे राड होने चाहिए। आपको एक और मैं राड दिखाता हूँ, वो अभी मैंने उसको बनाना है, वो एक राड मेरा ख़राब हो गया था। ये हार्ड लोहा है, इसको मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें इस तरह से इसमें सुराख वगैरह होना, ये जो है वो जो चौकोर होता है हमारा किनारों वाला पाइप, ये उसका है बड़ा हार्ड है। इससे फ़ायदा क्या होगा, इसको जब आप यहाँ पर लगाएंगे ऐसे, ये इस लंबाई में ज़्यादा है, अभी मैंने काटना है, तो ये डिश में जो लचक होती है उसको ये ख़त्म कर देगा, लचक बिल्कुल नहीं आने देगा और आपका जो फोकल पॉइंट है वो बिल्कुल सेंटर में एक्यूरेट आएगा। इन बातों का आपने ख्याल रखना है, आप अपनी पुरानी डिश से भी मैक्सिमम रिज़ल्ट हासिल कर सकते हैं। आज की वीडियो बस इतनी ही थी। फोकल पॉइंट के हवाले से मैं आपको पहले बता चुका हूं, आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं कि फ़ोकल पॉइंट आप किसी डिश का किस तरह से निकालेंगे और राड्स की लंबाई क्या होगी। वो उनमें 2-3 वीडियोज़ हैं मुख्तलिफ़ डिशेज़ की, आप वो चेक कर लें इस चैनल पे। मेरे चैनल पे, चैनल का नाम है मूसा डिश मास्टर। जब आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। लास्ट पे आपसे ये रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें और अपने कमेंट्स भी दें ताकि आप मज़ीद वीडियोस देख सकें और डिश के बारे में मालूमात हासिल कर सकें। अगली वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।